हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे यूट्यूब चैनल विवेक मिश्राज ब्लॉग में। आइए हम आपको ले चल रहे हैं स्कूल आयुर्वेद कॉलेज की औषधि निर्माणशाला में, जहां पर हम टंकण का शोधन करेंगे। ये हमने कढ़ाई में लिया टंकण, इसको हम पहले मर्दन करते हैं, फिर कढ़ाई में डालकर अच्छे से धीमी आंच पर धीरे धीरे स्पैचुला से चलाते हैं। उसके बाद जो इसका मॉइस्चर कंटेंट होता है वो रिमूव हो जाता है और ये ड्राई हो जाता है। ये फूल जाता है, जो आप देख रहे हैं ये फूल गया है, इसमें बबल्स जैसे बन जाते हैं, ये फूल गया। इसके बाद में इसके कलेक्शन के लिए हम मर्दन करते हैं, खलल में हम मर्दन करते हैं। ड्रग हम ले सकते हैं। ये देखिए, मैं के माध्यम से मर्दन कर रहा हूँ, जो कि और फाइन पार्टिकल्स तब्दील हो जाता है। हो गया भाई, ज़्यादा नहीं करना, इसी पे लगे रहना है। क्या सुनो, ये हो गया है, इसमें और ये मिला दो। रुको, सुनो और इसके ऊपर करो। देखो मैं पीसूँगा। अरे पीसोगे अभी, बहुत है। ये मेरा दोस्त शहजाद अब कलम में ऑपरेशन कर रहा है, लेकिन मजदूरी क्रिया है। इससे जो द्रव्य होता है वो और फाइन पार्टिकल्स में तब्दील हो जाता है, जिससे हम इसको कंज्यूम अच्छे से कर सकते हैं। इसकी जो कंज्यूम जो करते हैं वो इधर देख, अभी मेरा दोस्त प्रियांशु जी चौहान, जो कि मर्दन क्रिया कर रहा है, इसको हम जो इसका अनुपान करते हैं, जो शहद के साथ 2 रत्ती की अनुपान करते हैं, जो कि 2 रत्ती। अरे कैसे चलना? कर रहा है भाई, बाद में बंद कर देगा। कुछ क्या कर रहे हैं? हो गया ना। इसी के साथ साथ जो हमारे स्वास्थ्य के पीछे वाले बॉस हैं वो बना रहे हैं ताम्र की भस्म। इसमें जो है संशोधन के बाद मारण प्रक्रिया कर रहे हैं। इसमें मारण प्रक्रिया में गजफुट दे रहे हैं। जो गजफुट की जो गहराई होती है वो राजा के हाथ के बराबर होती है, क्योंकि होती है 30 अंगुल। इसमें 350 वन्योपल कंड नीचे रखकर भरकर उसके ऊपर से रखते हैं सराव संपुट को रखकर, उसके ऊपर फिर 250 वन्योपल भरकर अग्नि जला देते हैं। इसमें कुल जो किलो की संख्या होती है वो 1000 के करीब होती है। इसमें अग्नि लगा देते हैं। इसके द्वारा क्या कर रहे हो लोग? ब्लॉग के हिसाब से तुम बोल नहीं रहे हो ना। अभी हमारे द्वारा कंकड़ का शोधन पूरा हुआ, इसमें सबसे पहले कंकड़ के खल में टुकड़े किए गए, उसके बाद उसको फ्राई किया गया। फ्राई करने के बाद इसका जो वॉल्यूम है वो काफ़ी बढ़ चुका था। पहले की कढ़ाई में थोड़ा सा आ रहा था, अब इसने पूरी कढ़ाई भर दी थी, जिसमें से कंकड़ हमने थोड़ी प्रेस की और ये बाकी कंकड़ से फाइन पार्टिकल्स बना देखो ये देखो, ये टंकड़ का शोधन, ये मर्दन हो रहा है। ये
चंद्रशेखर चौहान। मर्दन ऊपर ऊपर करना थोड़ा, मर्दन करते हैं। सही। अरे फेस नहीं, ये ऐसा हो गया। और अब हमारा ये टंकड़ का complete शोधन कंप्लीट हुआ। ये इसका कलेक्शन कितना ग्राम लिया था हमने शुरू में इसका? 100 ग्राम। 100 ग्राम टंकड़ का लिया था हमने इसमें। और ये 100 ग्राम में से थोड़ा मिश्रा जी के घर को भी जाएगा बजा। इसमें से मैं थोड़ा ये अपने घर के लिए भी ले जा रहा हूँ। थोड़ा सा देखो, इसमें थोड़ा दे रहा है, थोड़ा इतना सा टैक्स ये। और ये जा रहा है मिश्रा जी के घर को, धनवंतरी ट्रैक्स कह सकते हैं इसे। हाँ, और ये धनवंतरी घाट। अब इसको हम भेजेंगे पोटेंसी चेकअप के लिए। इसको हम पोटेंशियल चेकअप के लिए भेजेंगे। अब ये हमारा संशोधित टंकड़ तैयार हो गया, जो कि सत्र 2021 के छात्रों द्वारा बनाया गया है। ये मेरा दोस्त प्रियांशु जी चौहान, जो कि महागज फुट की गहराई नापने के लिए इसके अंदर घुस गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल, और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं